अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और हमने बाय किए थे 100 क्विल चिक्स और अभी ये पहुंचे हमारे पास। हमने फ़िलहाल जगह तो उतनी ख़ास नहीं थी, हमने 50 इसमें रख दी हैं और 50 इसमें रख दी हैं। और फ़िलहाल ये इनके आगे पानी रखा है और ये दाना खा रहे हैं। अभी फीड इनके आगे डाल रहे हैं। अभी खाना तो इनका अच्छा ही है, थोड़ी सी फीड इनके आगे भी और पानी भी रखा हुआ है इनके आगे। और ये हमने बीच में से कट दे के 2 कार्टन्स जोड़ के इनमें बल्ब लगा दिए ताकि हाफ़ हीट इधर रहे और हाफ़ हीट इधर रहे, दोनों को हीट भी इक्वल मिलती रहेगी। और इंशाल्लाह बाकी अपडेट भी मैं इनकी साथ साथ शेयर करता रहूँगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।